जैसी चीनी ले गेले दिल के धड़कन तोरे बिना गोरी कैसे जीबू सहलू नी जाते तड़पन। जोहार, तो आज हम एमन आए रही एक बहुत बढ़िया गाना जिके गाए हमार एखन सबसे ज़्यादा पॉपुलर चले कोला ललिता तोर प्यार में सिंगर अनीस महली जी ओकर पार्ट थ्री लेके आवे थे। हमें पार्ट टू तो देख ले रहे हमन, पार्ट थ्री लेके आवे थी। ये गाना एक बहुत पॉपुलर गाना है, रो रहे मन सुनत हो बैकग्राउंड में। ये गाना बहुत मस्त लागी, बहुत अच्छा लागी। इस गाना में देखो हमार पार्ट टू में काम कर चुके हैं सोनूराज भैया जी, ठीक है, और हमार एखन बहुत बढ़िया चले वाला इसिका जी पार्ट टू में देखी इनके भी। और हमारे साथ में नया एक्ट्रेस काम कर रहे हैं इस गाना में, प्रिया जी। तो आप रोरेमन हमें के गाना कैसा लग रहा है हमको बढ़िया से बताओ। ये गाना रोरेमन के मिली यूट्यूब चैनल मोहित रीजनल में, तो प्रोड्यूसर भी यह है कि हमारे सिंगर भैया, तो यह बताबे कैसे लागत थे, क्या करो थे। हमारे नया लोकेशन में आई पहली बार, इस लोकेशन कभी नहीं आई है, तो सुनो भैया मतलब कैसे लागत। सबसे पहले जितने संगीत प्रेमी भाई मन के जवाब है, आज हमारे मन शूटिंग आई एक सेट गाना है, बहुत ही प्यारा सॉन्ग है। और मैं आशा करी ना कि गाना के भी रोरेमन वही तरी प्यार और सपोर्ट करूँ जिस तरह से ललिता तो प्यार के कर ली। और इस गाना का एक्टर और एक एक्ट्रेस रोल उनके बीच में है, तो सोनू भैया और ऋषिका जी और प्रिया जी, तो बहुत ही अच्छा लगने वाला है। और हमारे बीच बहुत ही अच्छे कैमरामैन नागपुरी बाबा हैं, तो आप लोग को बहुत ही आनंद आएगा, बहुत ही मनमोहक वीडियो बन रहा है। तो आप लोग एक बार जरूर से ज़रूर देखें और हमारे चैनल मोहित रीजनल इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगे, ताकि हम लोग आप लोग के सामने और अच्छा अच्छा वीडियो देंगे और अच्छा देंगे। इसके लिए हम लोग बस इतना ही बोल के धन्यवाद बोलते हैं। एक बार आप लोग बस, हम लोग का नया चैनल है, थोड़ा सा व्यू आप लोग को देखना होगा, आप लोग देखिएगा तभी तो हम लोग अच्छा अच्छा लेके आएंगे। और हम लोग का सिंगर प्रोड्यूसर लोग बहुत खर्चा करते हैं, हम लोग को एक और दरख्वास्त है आप लोग से कि हम लोग का चैनल का गाना को री अपलोड ना करें, क्या कि हम लोग बहुत मेहनत से गाना बनाते हैं भैया, ये गाना को री अपलोड मत कीजिए, डीजे मत बनाइए, ठीक है। बस इतना बोल के हम लोग बस धन्यवाद।